بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هو الأول والآخر والظاهر والباطن والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ومقتدانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأراضين المهدي المنتظر أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم إلى قيام يوم الدين وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون صلوا تمام سور فاتحہ کے تمام مومن و مومنات کے لیے تمام علماء کرام مراجع اعظم اور تمام شہداء ملت کے لیے اور ہم سب کے آبا و اجداد اور اعزہ اور رشتہ داروں کے لیے رحم اللہ من قرأ الفاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین سب سے پہلے امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں اور پھر تمام مومن و مومنات کی خدمت میں شہادت امام زین العابدین سید الساجدین علی ابن الحسین علیہم الصلاۃ والسلام کی تعزیت پیش کی جاتی ہے۔ امام زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام کے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چوتھے خلیفہ اور امت مسلمہ کے چوتھے امام تھے، اور آپ کی امامت کربلا کے اس دشت سے شروع ہوئی اور اس وقت شروع ہوئی کہ جب اس دشت میں امام حسین کا سر تن سے جدا ہوا اور نو کے نیزہ پر بلند ہوا اور شمر نے ندا دی احرقوا بیوت الظالمین، ان ظالموں کے خیموں کو آگ لگا دی، اور آپ کی امامت میں منصب امامت پر فائز ہونے کے بعد جو پہلا سوال ہوا وہ حضرت زینب صلوات اللہ وسلام علیہا کی جانب سے، اور سوال بھی کس چیز کا ہے؟ بی بی کی، بی بیوں کی چادروں کا ہے۔ یہی جو کچھ ہم نے بیان کیا در حقیقت مصائب امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کی بظاہر ابتدا ہے، لیکن یہی انتہا ہے۔ انشاءاللہ چند دنوں میں کوشش رہے گی کہ امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مقدس کے بارے میں گفتگو ہو، اور خصوصاً عصر عاشور سے لے کر ان کی شہادت تک کے واقعات کو بیان کیا جائے، لیکن انتہائی اختصار کے ساتھ۔ اب کیونکہ عام طور پر اگر پورے ان کے خطبات کو پڑھا جائے تو وہ بعض دفعہ مومنین کے لیے اتنے زیادہ جو ہے وہ ثقیل ہو جاتے ہیں، لہذا کچھ ان کے خطبات اور اسی طرح سے ان کی کچھ دعائیں اور ایک ان کا ان سے منسوب ایک مجموعہ کی جسے کہا جاتا ہے رسالت الحقوق،
कुछ उनमें से हुकूक बयान हुए। लिहाजा न फकत खुतबात और ना ही सिर्फ उनकी दुआएं और ना ही सिर्फ रसालतुल हुकूक, बल्कि जो असल फोकस रहेगा वो उनकी हयात तैयबा की जानिब रहेगा और असर आशूर से लेकर शहादत तक के बाज अहम मौजूआत को कि जिनका ताल्लुक इस्लाम वाकई के दिफा से है और नजरियात से है, उन्हें इंशाअल्लाह हम बयान करेंगे। लेकिन हमेशा हमारी रविश है कि जहां भी मजमूआ मजालिस हों, चाहे वो 10 हों चाहे वो 5 हों, लेकिन पहले दिन हम कोशिश करते हैं कि हजरत फातिमा सलामुल्लाह अलैहा के मसाइब बयान हों, क्योंकि अगर रसूल के बाद रसूल की बेटी के घर की हुरमत को पामाल ना किया जाता तो ये सब कुछ ना होता कि जो हो रहा है और जो हो चुका है। आज भी ये जो नवासिब का सिलसिला है, दुश्मन अहले बैत का सिलसिला है, ये इसी वजह से है कि बाद अशरफुल अंबिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके वसी, उनके वजीर और उनके वली अमीरुल मोमिनीन सिद्दीक अकबर फारूक हाज़ल उम्मा बही युफर्रुक बैन अल-हक वल बातिल यासूबुद्दीन अली इब्ने अबी तालिब पर जुल्म का सिलसिला शुरू हुआ और जनाब सैयदा के मसाइब का दारो मदार भी इसी अहम मौजू पर है, यानी मौला अमीरुल मोमिनीन के मकाम और मनसब के इनकार पर। लेकिन सबसे पहले जिस जात की जान गई, जिसके जरबत लगी, जिसके फर्जंद को कत्ल किया गया और आज तक उनके फर्जंदों की मोहब्बत में उनके फर्जंदों के चाहने वालों और खुसूसन उनके शोहर के चाहने वालों मानने वालों को और उनकी नस्ल को कत्ल किया जा रहा है। और दिल ये कहता है कि जब भी कहीं भी कोई भी शख्स के जो अहले बैत की मबद्दत के जुर्म में मारा जाता हो तो वहां एक सदा गूंजती होगी कि जो हम तो न शायद सुन सकते हों लेकिन जो अहले दिल और अहले सफा और अहले बातिन हैं वो सुनते हों, एक निदा आती होगी सुब्बत अल सुब्बत अलैया मसाइब लो अन्नहा सुब्बत अल अय्याम सरना ले अलैया। ये सदा कभी इराक में तो कभी शाम में तो कभी पाकिस्तान में तो कभी अफगानिस्तान में और दुनिया के उन खित्तों में कि जहां हर कुछ दिन के बाद बुग्ज़ रसूल अल्लाह, बुग्ज़ मौला अमीरुल मोमिनीन और बुग्ज़ हजरत फातिमा सलामुल्लाह अलैहा और इन दोनों की ज़ुर्रियत के बुग्ज़ में लोगों को कत्ल किया जा रहा। अब जब जिक्र हो गया उनकी ज़ुर्रियत तो चाहने वालों और मानने वालों का तो हमेशा हम तवज्जो दिलाते हैं कि हमारी जिम्मेदारी है कि आलम इस्लाम पर भी निगाह रखें और मुसलमानों के उमूर को भी देखें। तमाम मुसलमान जितने भी फिरके हैं वो सब हमारे भाई हैं, हमारी जान है, उनके कदम सराखों पर, चाहे वो देवबंदी हो, बरेलवी हो, अहले हदीस हो, पाखानी हो, बोरी हो, आबाजी हो, सब मुसलमान हैं। लेकिन पब्लिक का मामला अलग है, हकायक को जानने वाले उनके मुजरिम उलमा का मामला अलग है। ये चीज हमेशा जहन में रखें। आया वो शख्स दूसरे अदियान में से कि जिनके पास दलाइल हो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुव्वत के और उन्होंने वो छुपाए हुए हों, क्या वो उनका बड़ा आलिम के जो अशरफुल अंबिया की नबूवत और खत्म नबूवत को जानता हो, मानता हो दिल से, लेकिन दुनिया की कुदरत या ताकत या इज्जत या शोहरत या फवाइद के लिए अशरफुल अंबिया की नबूवत का इकरार ना कर रहा हो और लोगों को ना बता रहा हो,
क्या वो आलिम और उसकी कौम का एक शख्स के जिसको कुछ ना मालूम हो दोनों बराबर हैं? दोनों बराबर नहीं है। लिहाजा हम तमाम अदियान के जो सादे अफराद हैं कि जिन तक हकायक नहीं पहुंचे वो सब हमारे भाई, क्योंकि उनको नहीं मालूम बेचारा। और अल्लाह सुबहाना हुआ ताला की ये सुन्नत है कि वो पहले हुज्जत को तमाम फरमाता है। और ऐसे अफराद को कहा जाता है इस्लामी इस्तेलाह में मुस्तज़ाफ, यानी ये ज़ईफ लोग हैं। किस मामले में ज़ईफ? इन तक हकायक नहीं पहुंचे, इनसे छुपाया गया है हकायक को। तो ये हम वाज़े करते हैं हमेशा कि तमाम अदियान के साथ एक रिश्ता होना चाहिए डायलॉग का, मिलें बैठें यही तमाम मजाहिब के साथ। और जब बात की जाती है इत्तेहाद की तो उससे कतन ये मुराद नहीं है कि नजरियात में इत्तेहाद हो जाए, कुछ दे दो कुछ ले लो, बार्गेनिंग कर लो। तो आज अगर कोई अहले बैत के मामले में बार्गेनिंग करे और फिर सोचे कि हम इत्तेहाद कर रहे हैं तो ये उसकी नादानी है कि दुश्मनान अहले बैत के फजाइल पढ़े जाएं, अहले बैत से मंसूब हस्तियों पर कोई एतराज किया जाए जैसे कि जनाब हजरत मुख्तार, या इत्तेहाद के नाम पर किस्मत अंबिया का इनकार किया जाए। तो फिर इस किस्म के कामों से और ऐसी प्रैक्टिस से आप जानते हैं जो अगला नतीजा निकलेगा वो क्या निकलेगा कि जी सही है हम नबुव्वत पर भी कंप्रोमाइज कर सकते हैं। और फिर अगला मौजू यह निकलेगा कि फर्ज करें कि जब अभी भी दुनिया में बाज लोग हैं जो शैतान की परस्तिश करते हैं, अब अगर ये पॉपुलेशन बढ़ जाए और जान को खतरा हो जाए तो फिर जान बचाने के लिए इसी कस्म के बाज मुल्ला के जो हमारे यहां इस कस्म के काम कर रहे हैं, हर कुछ दिन में तशैयों पर एतराज करते हैं, यही लोग जब शैतान परस्तों की ताकत बढ़ जाए तो कहेंगे सही है कभी अल्लाह तो कभी शैतान, कभी अल्लाह तो कभी शैतान। यह कि सही है अल्लाह भी माज अल्लाह, अल्लाह भी हक है, और उसके बाद माज अल्लाह शैतान को भी कह देंगे। तो यहां पे कहा जाता है लकुम दीनकुम, वली दीन की पॉलिसी चल सकती है, आधा दीन इधर आधा दीन उधर, आधा मजहब इधर का आधा मजहब उधर का, आधा तीतर आधा बगैर, ये पॉलिसी नहीं चलती। लकुम दीनकुम वली दीन, अपनी अपनी प्रैक्टिस करो। अब ये चीज जहन में रहे कि आइम्मा अलैहिस्सलाम ने इस दीन को बचाया है, लिहाजा थोड़ी सी हम कुछ गुफ्तगू करेंगे कि तमाम अदियान अदियान इलाही के बाद प्रॉब्लम हुए हैं। जब हम कहते हैं मुहर्रम में कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने दीन को बचाया, और ये हमें हर वक्त कहना चाहिए, हर मुहर्रम में कहना चाहिए, लेकिन अगर कोई पूछे कि लॉजिकली के कैसे बचाया, या उमूमन ये लोग कहते हैं नवासिब और दुश्मन अहले बैत के दीन को कौन सा खतरा था जो बचा लिया, और फिर उसके बाद इस्तदलाल के तौर पर कहते हैं कि अल्लाह का भेजा हुआ दीन था, इसको कौन खतरे में डाल सकता है। तो हमें फौरन जवाब देना है कि क्या जूडाइज्म और क्रिश्चियनिटी, अब हम ये नहीं बात करते कि दुनिया में तमाम इलाकों में अंबिया आए थे कि उनके अधियान का क्या सिलसिला था, ना अभी हम शादी शादी दो अधियान की बात कर रहे हैं। क्या जूदाइज्म या यहूदियत अल्लाह सुबहानहु व तआला की शरीयत थी कि नहीं थी? क्या हजरत मूसा और अंबिया बनी इसराइल अल्लाह सुबहानहु व तआला की शरीयत को लाए थे कि नहीं लाए थे? ना फकत हजरत मूसा, हजरत इब्राहिम से रखी, ना फकत हजरत इब्राहिम, हजरत आदम तक से लेकर तमाम अंबिया बनी इसराइल ने कोशिश की, और हजरत आदम से लेके हजरत मूसा और हजरत मूसा के बाद तक कुछ अंबिया को बिलाखिर मानते हैं ये लोग, यानी यहूदी हजरत, और हम भी मानते हैं। लेकिन अब हम सवाल करते हैं खुद अपने ही मुसलमान
ऐसे फर्ज से कि जो ये कहे कि अल्लाह के दीन को खतरा हो सकता था, हम सवाल करेंगे इतनी अंबिया की मेहनत के बाद क्या तौरात की तहरीफ को खतरा, तौरात को खतरा हो सकता था, क्या शरीयत हजरत मूसा को खतरा हो सकता था, क्या वो अल्लाह की भेजी भी नहीं थी? शरीयत हजरत मूसा अल्लाह सुबहानहू व तआला ने भेजी थी कि नहीं भेजी थी? तौरात अल्लाह सुबहानहू व तआला ने भेजी थी कि नहीं भेजी थी? हाँ वो तो हो गया, फिर क्या हुआ? फिर अल्लाह सुबहानहू व तआला ने उस शरीयत की हिफाजत के लिए और अंबिया भेजे। अब हम आ जाते हैं डायरेक्ट हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर। क्या इंजील अल्लाह सुबहानहू व तआला की किताब थी? क्या हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह सुबहानहू व तआला की जानिब से थे नबी? पतन थे। क्या उनकी तालीमात में तहरीफ हुई या नहीं हुई? तो वो जो एतराज करने वाला हमसे कहे कि अल्लाह की किताब या अल्लाह की शरीयत में तहरीफ कैसे हो सकती है, वो तो हो गई, या कैसे खतरा हो सकता है? खतरा तो था। तो हम बात ये कर रहे हैं कि इस्लाम को भी खतरा था, कुरान को भी खतरा था, लेकिन अल्लाह ने इस्लाम की भी हिफाजत फरमाई, कुरान की भी हिफाजत फरमाई। क्योंकि उन्होंने हम पर यह एतराज किया कि क्या कुरान को खतरा हो सकता था, तो हमने बताया कि साबका कुतुब को भी खतरा था और उसके बाद शरीयतों को भी खतरा था, उन कुतुब में भी तहरीफ हुई, उन शरीयतों में भी तहरीफ हुई। तो यहां तक तो बात हो गई कि अल्लाह सुबहानहू व तआला की किताब को खतरा हो सकता है, अल्लाह सुबहानहू व तआला की शरीयत को खतरा हो सकता है, और तहरीफ भी हो सकती है और शरीयत भी बदल सकती है, लेकिन इस्लाम को अल्लाह सुबहानहू व तआला ने बाकी रखा, कुरान को महफूज रखा, और उसके लिए फिर इमामत का अहतमाम फरमाया। और इरशाद हुआ, या अय्युहर रसूल बल्लिग मा अंज़ला इलैका मिन रब्बिका व इन लम तफ़अल फ़मा बल्लगता रिसालतहु वल्लाहु यअसमुका मिनन नास। क्या मेरे हबीब कह दो कि मैं तुम, ऐ मेरे हबीब वो पैगाम पहुंचा दो जो तुम्हारे परवरदिगार की जानिब से आया है, और अगर ये पैगाम नहीं पहुंचाया तो ऐसा है जैसे कि तुमने अपनी रिसालत और पैगाम रसानी का काम अंजाम ही नहीं दिया। वजह क्या है कि ये सारा काम खतरे में पड़ जाएगा। अब इस्लाम का एक प्रोटेक्ट का सिलसिला शुरू करना है और उस इस्लाम के हिफाजत का निजाम है इमामत, और उस इस्लाम के मुहाफिज का नाम है अली इब्न अबी तालिब सल्लल्लाहु अलैहि व आले मोहम्मद। अब एक मौजू के जो इतना बताना बहुत जरूरी नहीं है, लेकिन मैं बताता हूं और अभी बताता चलूं ताकि मोमिनीन को आशनाई हो कि मौला अमीरुल मोमिनीन अशरफुल अंबिया के वसी थे, वजीर थे, वली थे, खलीफा थे, और साबका अंबिया में भी यह सिलसिला रहा, लेकिन वो अंबिया में से थे। मिसाल के तौर पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वसी और वजीर और खलीफा और उनके पहले जानशीन और उनकी उम्मत के जो पहले इमाम थे वो हजरत यूशा बिन नून थे। हजरत हारून उनकी जिंदगी में थे लेकिन उनकी वफात हो गई थी, लेकिन उनके बाद जो उनके खलीफा और वसी और वजीर थे वो हजरत यूशा बिन नून थे, कि जिन्हें कहा जाता है यशुआ द सन ऑफ नून। उनके मुकाबले में फिर उस जमाने के लोग आए, और इसी तरह से अंबिया बनी इसराइल के मुकाबले में लोग आए। इस्लामी तारीख को अगर समझना है तो यह आपको समझना होगा और जानना होगा, और यह हमेशा मैं तवज्जो दिलाता हूं कि इसके बगैर ना वाकए करबला समझ में आएगा ना आले रसूल की मजलूमियत समझ में आएगी। उमूमन कहा जाता है कि अंबिया बन इसराइल को कत्ल कर दिया गया, ठीक। अंबिया बन इसराइल क्या माना हुए? द चिल्ड्रन ऑफ इसराइल, यानी हजरत याकूब के बच्चों को कत्ल कर दिया। किसने कत्ल कर दिया? चाइना वालों ने, जापान वालों ने? किसने कत्ल किया? खुद
हम क्या कहते हैं, अंबिया बनी इसराइल को बनी इसराइल के अफराद ने कत्ल कर दिया। अब यह चीज दिक्कत की है, जिसे मैं उमूमन बयान करता हूं, अंबिया बनी इसराइल को बनी इसराइल ने कत्ल कर दिया, यानी यहूदियों में जो अल्लाह सुबहानहु व तआला की जानिब से हादी आए उन्हें किसने मार दिया, सो कॉल्ड यहूदियों ने। यहूदी वाकई नहीं थे, सो कॉल्ड यहूदी वाकई ऐसा नहीं कर सकते थे। और अगर खानदान के अदबार से देखा जाए तो किसने किसको कत्ल कर दिया, हजरत याकूब की नस्ल के जो मुरसलीन थे और अंबिया थे उनको हजरत याकूब की नस्ल के दीगर अफराद ने कत्ल कर दिया। तो क्यों कत्ल कर दिया, वजह यह थी कि उन अंबिया बरहक के मुकाबले में ये फासिख और फाजिर और जाली कस्म के अफराद खड़े हुए थे, क्योंकि जो अंबिया की नबूवत का इनकार कर रहे थे। क्यों इनकार कर रहे थे, अपने आप को आगे ला रहे थे। इसी तरीके से तो तहरीफ हुई, तहरीफ किसी ने भी ये सोच के नहीं की कि आइए हम सब बैठें और दीन में तहरीफ करें एक मीटिंग करके। वो तहरीफ इस तरीके से हुई कि अंबिया के मुकाबले में ये फासिक फाजिर कस्म के लोग आए, बाज उनमें से रहबाए थे, बाज उसमें से कोहेन थे, और उन्होंने अल्लाह के अंबिया का इनकार किया और उनको कत्ल किया और करवाया। ऐसे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद उनके जो वसी थे, उनके जो वजीर थे, उनके जो खलीफा थे वो कौन थे, और जो उस वक्त के इस्लाम के पहले खलीफा थे, याद रखें हजरत आदम से लेके अब तक सब इस्लाम है। उस पीरियड को क्लियर करने के लिए, वाजे करने के लिए हम कह देते हैं मिसाल के तौर पर हजरत मूसा की उम्मत या हजरत मूसा की शरीयत, लेकिन दर हकीकत इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, ये सब एक है। हजरत आदम भी मुस्लिम थे, हजरत इब्राहिम भी मुस्लिम थे, हजरत नूह भी मुस्लिम थे, और बाद के जितने अंबिया हैं सब मुस्लिम थे, इनकी उम्मतें भी सब मुस्लिम थी। लेकिन अंबिया की उम्मतों को क्लियर करने के लिए फिर हम कहते हैं मिसाल के तौर पर यहूदी या ईसाई। तो हजरत ईसा के जमाने में जो इस्लाम था वो वही था जो हजरत ईसा की तालीमात थी। उनके मुकाबले में कौन शख्स आया, उनके मुकाबले में आया पौल, और जो उनके सही वसी और वली और खलीफा और जानशीन और सक्सेसर और उनकी उम्मत में उनके बाद जो मौला थे वो कौन थे, वो थे जनाबे शमून सफा, यानी हजरत साइमन पीटर रज़वानुल्लाह ताला। अब मुमकिन है बास को परेशानी हो जाए, साइमन पीटर के हमारे थे, हाँ साइमन पीटर हमारे थे जैसे हजरत ईसा हमारे थे। अब आप तसव्वुर करें हजरत मूसा, अब ज़ाहिर है तमाम अंबिया की बात नहीं कर रहे, हजरत मूसा के पहले खलीफा, पहले जानशीन, पहले वली, पहले वसी और उनकी उम्मत के पहले इमाम, और उनकी उम्मत में उनकी जानिब से उनके मौला कौन थे, यशुआ द सन ऑफ नून, जनाब हजरत यूशा इब्ने नून। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के वसी और वली और उनके जानशीन और उनके सक्सेसर और उनकी उम्मत में उनकी जानिब से मौला और उनकी उम्मत में उनकी उम्मत के इमाम कौन थे, हजरत शमून सफा यानी हजरत साइमन पीटर। अब वहां पर मुख्तलिफ किस्म के कोहेन और रहबाए आए, उन्होंने उस शरीयत को बदला, फिर हजरत ईसा के खिलाफ तो मुकम्मल खड़े हो गए थे बहुत सारे कोहेन और रहबाए। हजरत ईसा भी बनी इसराइल में थे, याद रहे। बाज किताबों में लिखा होता है कि हजरत मूसा हजरत ईसा यहूदी थे, तो बाद दफा लोग कहते हैं कि शायद उनकी तौहीन हो रही ना, यहूदी से यानी यहूदी वाकई थे, मुस्लिम में वाकई थे उस जमाने के थे, बनी इसराइल में से हजरत याकूब की नस्ल से थे बिला। लेकिन अब इतना टेढ़ापन आ चुका था कि अल्लाह सुबहाना हुआ ताला ने जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को तमाम मौजजात के साथ मबूस फरमाया, लेकिन वो मानने को तैयार नहीं थे। लोग क्या वजह थी कि मानने को तैयार नहीं थे इन मौजजात के बावजूद भी, हजरत मरियम का तकद्दस, हजरत मरियम की अजमत,
और हजरत मरियम सल्लल्लाहु अलैहि की आगोश मुकद्दस में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का कलाम करना, ये सारी चीजों के बाद भी माना नहीं। अब यहां पर एक बड़ा लतीफ आपको नुक्ता बताते चलें कि तौरा के एतबार से भी या ओल्ड टेस्टामेंट के एतबार से या उनकी शरीयत के एतबार से कि जो गुनाह करे कोई खातून उसको वो मार देते थे, सही। अब उस जमाने के लोगों ने हजरत मरियम पर तोहमत लगाई, लगाई या नहीं लगाई, लगाई। हजरत मरियम खुद कौन थी? बनी इसराइल। लेकिन यहां ये बात वाज़े हो जाए, इसके बाद भी उनको सजा नहीं दी गई। वजह क्या है कि जुर्म साबित ही नहीं था। कैसे जुर्म साबित नहीं था? क्योंकि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को जब हजरत मरियम सल्लल्लाहु अलैहि लेकर आई हैं और इन लोगों ने कहा कि तुम्हारा बाप भी बदकार आदमी नहीं था, तुम्हारी मां भी बुरी औरत नहीं थी, ये तुमने क्या किया, और उनको नस्बत दी या उख्ता हारून, तो हारून जो यहां पर मुराद है वो हजरत मूसा के भाई हारून नहीं है, याद रखिए। यहां पर या उख्ता हारून, हारून उस जमाने में बनी इसराइल का, उस जमाने में उसी के आसपास के जमाने में बदकिरदारी में एक बदतरीन शख्स था, और उस जमाने के कल्चर में किसी मर्द को कहना होता था तो कहते थे हारून का भाई या हारून की, हारून का बेटा। किसी औरत को कहना होता था तो कहते थे मिसाल के तौर पर हारून की बेटी या हारून की बहन। ये एक आर्गुमेंट है जो बाज दफा क्रिश्चियन कम्युनिटी सवाल करती है कि आप क्या हजरत मरियम जो हैं ये अलग हैं शायद कोई, और क्योंकि वो बहन है हारून की, और हारून हो गए कि जिनको हिब्रू में कहा जाता है आरून, आरून जो है वो हजरत मूसा के भाई यानी उस जमाने की है, तो कहा जाएगा ना नाम एक है। ये हमारे रिवायात अहले बैत में है कि जो हारून शख्स था एक बदकिरदार आदमी था, तो कौम हजरत मरियम की तौहीन करने के लिए कह रही थी। जैसे कि हमारे यहां उर्दू वगैरह में भी किसी फासिक आदमी से कहा जाए वो फलाने की औलाद, ऐसा होता है कि नहीं होता? तो अब जब कहा जाएगा फलाने की औलाद, तो ये नहीं कहा जाएगा कि नहीं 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 ये फलाने की औलाद थोड़ी कि ये तो फलाने साहब की औलाद है, कहा जाएगा ये सबको पता है कि ये उसकी औलाद नहीं है, लेकिन इसके किरदार की वजह से कहा जा रहा है कि तुम फलाने की औलाद हो, लेकिन औलाद है नहीं ये। तो हजरत मरियम सलामुल्लाह अलैहा को सजा नहीं दी गई, क्यों? कि माजल्ला माजल्ला जो तोहमत लगाई गई थी वो साबित नहीं थी। वो तोहमत कैसे खत्म हुई थी? कि जब वो लेके आई हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को तो उनको हुक्म था कि बात ना करना, और कोई कहे कि जवाब दो तो ऐसे इशारा कर देना। अब जब आपने ऐसे इशारा करने का कहा तो सारे लोगों ने कहा कैफा नुकल्लिमु मन काना फिल महद सबिया, कि हम कैसे इससे सवाल करें कि जो इस वक्त तुम्हारी गोद में एक छोटा सा बच्चा है। ये वो वक्त था कि विलादत के फौरन बाद, और ये हमारा डिस्कशन होता है हमारे बाज क्रिश्चियन अफराद से, तो हम कहते हैं कि आप तकरीबन 30 साल की एज में उनके मौजजात को मानते हैं, हम उनके मौजजात को अव्वल विलादत से मानते हैं। तो हजरत ईसा मोहम्मद सलावत, तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया और अपनी वालदा की अजमत का ऐलान किया, अपनी नबुव्वत का ऐलान फरमाया, इन्नी अब्दुल्लाह आतानी अल किताब, और यहां से मौजजा हो गया। अब यहां से पता चलता है कि हक वाज़े होने के बाद भी कुछ लोग नहीं मानते। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजजात को देख के बहुत सारे लोगों ने नहीं माना, आइमा अलैहिस्सलाम के मौजजात देख के बहुत सारे लोगों ने नहीं माना। वजह क्या है कि दुनिया की मोहब्बत इतनी गालिब आ जाती है कि फिर इंसान हर चीज से टकराने को तैयार हो जाता है, खुसूसन जब पावर हो या बोझ हो जाए। तो अहले बैत अलैहिस्सलाम के साथ भी यही मामला चला कि बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब शरीयत को खतरा था, लेकिन शरीयत की हिफाजत के लिए अब यहां पर अंबिया का सिलसिला नहीं था,
अब यहां पर एक इमामत का सिलसिला था और यह भी महदूद था और यह 12 आइमा का सिलसिला था। अब इन्हीं 12 के जरिए से कयामत तक शरीयत की हिफाजत होनी है। यह 12 का आदत वो है कि जो बुखारी में भी है और मुस्लिम में भी है। अहले सुन्नत से अगर पूछा जाए कि अशरफुल अंबिया के खुलफा की तादाद कितनी है तो वहां पर भी वो कहते हैं 4, लेकिन 4 नहीं है। वो जो खलीफा राशिदीन 4 कहते हैं उनके यहां असल में 5 हैं और 5वें खलीफा राशिद उनके यहां हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की जात मुकद्दस है, लेकिन वो छुपाते हैं। लेकिन अगर सवाल किया जाए कि चलो जी 4 हो या 5 हो, लेकिन 4 या 5 का फिगर क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद दिया, तो जवाब है कि नहीं। आपने अपने खलीफा की तादाद क्या बताई, यानी अशरफुल अंबिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने खलीफा की तादाद क्या बताई, तो जवाब मिलेगा कि उन्होंने अपने खलीफा की तादाद 12 बताई। अब अगर वहां ताज्जुब नहीं हो सकता कि अंबिया बनी इसराइल को बनी इसराइल ने मारा, लेकिन वो बनी इसराइल वाकई नहीं थे, सो कॉल्ड। यही काम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के चाहने वालों का नाम लेकर उनके यहां तहरीफ की गई और उनके चाहने वालों को मारा गया। फिर यह काम आलम इस्लाम में हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अब जो लोग हैं वो बज़ाहिर मुसलमान हैं, उनको उम्मत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहा जा रहा है, लेकिन ये उम्मत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उतने ही हैं कि जितना आप उन अंबिया के कातिलों को बनी इसराइल या यहूदी समझे। कौन ऐसा है कि जो कहेगा कि अंबिया बनी इसराइल को वाकई और सच्चे यहूदियों ने उस जमाने के मारा, कि जो सही माना में अंबिया बनी इसराइल के पैरोकार थे, क्या उन्होंने मारा अंबिया बनी इसराइल को? ना। बिल्कुल इसी तरह से आलम इस्लाम में जब कहा जाता है कि उम्मत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रसूल के नवासे को मारा, तो वहां पर मुराद ये नहीं है कि ये कोई खरे लोग थे, सो कॉल्ड। तो ये पूरा एक सिलसिला चल रहा है और वाकई करबला जो है दर हकीकत इसी जानिब तवज्जो दिलाता है कि बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल की मुखालफत हुई और वो मुखालफत 50 साल के बाद नहीं हुई, वो जिंदगी में शुरू हो गई थी। अब यहां पर एक जबरदस्त किस्म का मौजू उठाया गया, जिसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख लिया वो क्या हो गया? सहाबी हो गया। और सहाबी गलती कर नहीं सकता, जबकि उन्हीं असहाब में से एक सहाबी थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और वो शोहर थे उम्मे हबीबा के, उम्मुल मोमिनीन उम्मे हबीबा के, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जौजा थी, उनके पहले शोहर थे, उनका नाम था उबैदुल्लाह इब्न जहश। ये दोनों मियां बीवी मुसलमान हो गए थे, कौन? उम्मे हबीबा और अब्दुल्ला उबैदुल्ला इब्न जहश, ये दोनों मुसलमान हो गए थे। उम्मे हबीबा का बाप और भाई, ये लोग तो खैर बाद में भी ईमान नहीं लाए, मजबूरन ईमान लाए थे, ईमान लाना शो किया था, लिहाजा इनको शिया हो या सुन्नी हो तुलका कहते हैं। कह दिया था कि जी फतह मक्का हो चुकी है, अब तुम ईमान का इजहार कर दो, तो सही है, उन्होंने कर दिया इजहार। कोई मौजदा देख के करामत देख कर नहीं ईमान लाए थे, और उनके जलवे बाद में नजर आ रहे हैं वो सब। लेकिन हजरत उम्मे हबीबा अपने शोहर के साथ ईमान ले आई थी, और कमाल की बात यह है कि ये लोग सेलेक्ट हुए थे हबशा जाने के लिए, और ये हबशा चले भी गए। कौन? सहाबी रसूल उबैदुल्लाह इब्न जहश और हजरत उम्मे हबीबा और बाकी लोग हजरत जाफर तैयार वगैरह सब ये पहुंच गए वहां हबशा। हबशा जाकर बजाय उबैदुल्लाह इब्न जहश रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को बयान करते, कुरान को बयान करते, ये खुद ईसाई हो गए। तनसरा हत्ता माता, तमाम कुतुब अहले सुन्नत में जब इनका जिक्र होता है तो कहा जाता है कि वो तनसरा यानी नसारा हो गए थे। व माता फी नसरानियतिही, और मरे इसी आलम में कि वो नसारा। यहां पे सवाल किया जाएगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखने के बाद और उनके सेलेक्ट कर किए जाने के बाद हबशा जाने के बाद बजाय ये कि उनके इस्लाम के रिप्रेजेंटेटिव बनते, तबलीग करते, कुरान बयान करते, दीन बयान करते, ये क्या हुआ कि ईसाई हो गए?
उसी में मरे। जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में, अब जब हम कहते हैं कि फलाने आदमी ने ऐसा कर दिया, कहते हैं आप तौहीन रिसालत कर रहे हैं, ये कैसे मुमकिन है कि जिसने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा हो और उनकी बात का असर ना हुआ हो और उनके दुनिया से जाने के बाद वो ऐसी कोई गलत बात कर दे, ये आपने दर हकीकत तौहीन की है रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की या उनकी तबलीगात की। ये लॉजिक पेश करते हैं। यहां पर सवाल किया जाएगा, उबैदुल्लाह इब्ने जहश ईसाई हो गए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में, तो क्या ये तौहीन रिसालत की? अब जब जिंदगी में ऐसे हो सकते हैं तो उनकी जिंदगी के बाद क्यों नहीं हो सकते? उनके साथ जंग में जाने वाले वापसी में जौजा पर तोहमत लगा दें, वो कहां के लोग थे? मुसलमान नहीं थे क्या? तो वो बाद में क्या नहीं कर सकते? अब यह बड़े कमाल की बात है, उसके बाद हम मसाइब की जाने भी बढ़े। अब ऐसा तवल्ला नहीं, लतीफे रखते हैं बाकी ये कि जो गरीब आदमी आया, बुरे लिबास में आया, नाबीना था, तो माजल्ला माजल्ला एक शख्स ने देखकर मुंह बनाया, सही। अब हम कहते हैं कि भाई ये एक साहबी थे, तो आपको ताज्जुब होगा हमारी बात हुई तो एक मौलवी नाराज हो गए, कहने लगे आप तौहीन कर रहे हैं सहाबा की जो बस में रसूल में बैठे हो, क्या वो ऐसा कर सकते हैं? हमने कहा कौन थे? कहने लगे रसूल अल्लाह से। अब आप तसव्वुर करें कि सहाबा ये काम नहीं कर सकते उनके माहौल, लेकिन सहाबा नहीं कर सकते, आप राबजी के झूठ बोल रहे हैं, आप दुश्मन है साहबा, ये काम साहबा नहीं कर सकते, ये कैसे मुमकिन है जो रसूल की बस में बैठे ऐसी बदअखलाकी करें? तो किसने किया? तो माजल्ला माजल्ला एक सहाबी को बचाने के लिए वो आप डाल दें किसके ऊपर? अच्छा फर्ज करें आपके नजदीक मुसल्लम है रसूल अल्लाह से, लेकिन अगर हम साहबा को कह भी दें तो फिर ये तो लॉजिकल कोई जवाब नहीं बनता। आप ये कह रहे थे कि हाँ ये भी पॉसिबल है कि जब रसूल ऐसा काम कर सकते हैं माजल्ला तो ये भी कर सकते हैं, लेकिन आप क्या कह रहे हैं कि नहीं वो कर सकते ये नहीं कर सकते। तो यहां से पता चलता है कि ये पूरी एक जंग चल रही थी रसूल अल्लाह के खिलाफ, उन्हीं की जिंदगी में शुरू हो चुकी थी, और जो इसका मार्का नजर आता है कि जिसको आमतौर पर छुपाने की कोशिश की जाती है कि जब आपने गदीर में ऐलान कर दिया और कसरत से दावत जुलशीरा से लेकर आपने गदीर तक और गदीर के पास से लेकर दुनिया से जाने तक आपने बार बार तवज्जो दिलाई, और उसके बाद हमेशा आपने फरमाया सकलैन के बारे में और खुसूसन अहले बैत के बारे में कसरत से रवायात, लेकिन हम देखते हैं कि अशरफुल अंबिया कुरान और अहले बैत फरमा रहे हैं और कुरान के बाद भी फरमा रहे हैं, लेकिन कोई साहब ये कहें कि जो कुरान को आपसे ज्यादा मैं समझता हूं और कुरान काफी है, और फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की जाए और कहा जाए कि ये बहकी हुई बातें फरमा रहे हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। अब यह सोचना के बाद रसूल अल्लाह अहले बैत के साथ कुछ नहीं हो सकता, जब जिंदगी में रसूल अल्लाह के साथ हो गया तो रसूल की आल के साथ होने में क्या प्रॉब्लम है? लेकिन जो पहला अटैक हुआ, याद करें, याद रखें कि वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में उन पर शुरू हो गया था, और उनके बाद जो सबसे पहले हुआ वो उनकी साहबजादी पर हुआ। अब अगर जनाब सैयदा का घर का घेराव ना होता तो वे कभी भी वाकई करबला ना, इमाम हुसैन का घेराव ना होता, अगर जनाब सैयदा के ताजियाना ना पड़ता तो कभी भी जनाब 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 कुलसुम के ताजियाने ना पड़ते, अगर जनाब मोहसिन शहीद ना होते तो कभी भी जनाब हजरत अली असगर, हजरत औन मोहम्मद और जनाब हजरत कासिम और जनाब हजरत अली अकबर शहीद ना होते, अगर मौला अमीरुल मोमिनीन के गले में रस्सी ना डालती तो कभी भी जनाब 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 कुलसुम के गले में हाथों में हथकड़ियां और मौला इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने गले में तौब और हाथों में हथकड़ियां और पांव में बेड़ियां नहीं होती। तो बस ये जान लेना चाहिए
कि अल्लाह सुबहानहु व तआला ने अपने दीन को बचाने के लिए असबाब फराहम किए, बाद अशरफुल अंबिया जो सबब करार दिया वो विलायत अली इब्ने अबी तालिब और उनके 11 फर्जंदों की विलायत को करार दिया, और फिर इन पर जुल्म का सिलसिला शुरू हुआ बिल्कुल वैसे ही जैसे कि अंबियाए बनी इसराइल पर, बनी इसराइल के सो कॉल्ड लोगों ने कि जो अपने आप को यहूदी कह रहे थे लेकिन वो वाकई पैरोकार हजरत मूसा और हजरत हारून या हजरत यूशा या हजरत दाऊद या हजरत सुलेमान नहीं थे, वो नाम लेने वाले थे, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि अहले बैत के दुश्मन अपने आप को मुसलमान तो कहते हैं लेकिन वो फकत इस्लाम का नाम लेने वाले हैं, इस्लाम में वाकई पे अमल करने वाले नहीं हैं। और अली मौला अमीरुल मोमिनीन के बारे में अशरफुल अंबिया फरमा चुके थे, या अली ला युहिब्बुका इल्ला मुमिनुन वला युबग़िदुका इल्ला मुनाफिकुन, कि अली तुमसे कोई मोहब्बत नहीं कर सकता मगर यह कि वो मोमिन होगा और कोई बोझ नहीं रख सकता मगर यह कि मुनाफिक होगा। तो आपने वाज़े कर दिया कि जिसने भी मेरे अहले बैत से मुकाबला किया और बोझ रखा वो मुनाफिक है। अज्रुकुम अल्लाह। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम जो अशरफुल अंबिया के चौथे खलीफा, उम्मत मुस्लिमा के चौथे इमाम, सैयद साजिदीन ज़ैनुल आबिदीन मनसब इमामत पर फायज हुए कब? उससे पहले कि वह हालात इरशाद फरमाते हैं, एक वक्त आया कि असहाब अंसार शहीद हो गए, एक वक्त आया कि मेरे बाबा के तमाम भाई भतीजे भांजे शहीद हो गए, अब ये वो वक्त है कि जब जनाब हजरत अली असगर भी शहीद हो चुके हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कितने जख्म लगे हुए हैं, जिस्म पे कितना खून है, इमाम हुसैन की क्या कैफियत है, ये फकत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम और हजरत ज़ैनब और हजरत उम्मे कुलसूम ही समझ सकते। तो रिवायात में जिक्र हुआ एक वक्त आया कि इमाम हुसैन इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम के पास आए। अब किस तरह से अपने बीमार बेटे के कभी रुखसार को चूमा होगा, कभी पेशानी को चूमा होगा, कभी इमाम ज़ैनुल आबिदीन के चेहरे को चूमा होगा, कभी अपने सीने से लगाया होगा, कभी उनके सीने को चूमा होगा। इसी दौरान इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम जो गशी के आलम में थे अपने बाबा को देखा और सबका हाल दरियाफ्त किया कि यहां तक कि जनाब हजरत अली असगर भी अब दुनिया में नहीं रहे। एक वक्त आया कि इमाम उठना चाहते हैं लेकिन अल्लाह की जानिब से सिलसिला इमामत इमाम ज़ैनुल आबिदीन ही से बाकी रहे, इस मसलहत के तहत वो बीमार हैं उठ नहीं सकते। रिवायत में नकल हुआ कि हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने और इमाम हुसैन ने सहारा दिया। अब जनाब ज़ैनब ने इमाम हुसैन को इस तरह से अपने सीने से लगाया कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की पीठ है और हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का सीना है। इमाम बैठ भी नहीं पा रहे तो हजरत ज़ैनब ने इस तरह से थामा हुआ है और अपने सीने से सैयदुस साजिदीन को लगाया हुआ है। अब यही कैफियत चलेगी कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन की जिंदगी को बचाने के लिए और इमाम हुसैन की कुर्बानियों को बचाने के लिए जनाब ज़ैनब इसी तरह से सैयदुस साजिदीन को सीने से लगाए रखें। अब जनाब इमाम ज़ैनुल आबिदीन की निगाहें भी इमाम हुसैन की जानिब हैं, हजरत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की निगाहें भी इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की निगाहें भी इमाम हुसैन की जानिब हैं। दोनों देख रहे हैं लेकिन दोनों ये जानते हैं कि अब ये दीदार दोबारा नहीं होगा। तो तसव्वुर करें कि किस तरह से जनाब ज़ैनब देख रही होंगी, किस तरह से इमाम ज़ैनुल आबिदीन देख रहे होंगे। एक वक्त आया कि इमाम अपनी जगह से उठे लेकिन सैयदुस साजिदीन उठ भी नहीं सकते। अज्रुकुम अल्लाह। एक वक्त आया कि जनाब ज़ैनब और जनाब उम्मे कुलसूम ने, मौला अमीरुल मोमिनीन की बेटियों ने, इमाम हसन इमाम हुसैन की अजवाज ने, इमाम हसन इमाम हुसैन की बेटियों ने इमाम वक्त को रुख्सत किया। ये रुख्सत का मरहला बड़ा सख्त मरहला है और रिवायात में नकल हुआ
कि इसकी अहमियत इस वजह से है कि जब अशरफुल अंबिया दुनिया से रुखसत हुए तो पंचतन में से चार हस्तियां रह गईं, एक चले गए। जब मौला अमीर जनाब सैयदा दुनिया से रुखसत हुई तो पंचतन में से दो चले गए, तीन रह गए। जब मौला अमीरुल मोमिनीन दुनिया से रुखसत हुए तो पंचतन में से तीन चले गए, दो रह गए। जब इमाम हसन दुनिया से रुखसत हुए तो पंचतन में से चार चले गए, एक रह गए। लेकिन असर आशूर वो वक्त है कि पंचतन में से सब अब दुनिया से जाने वाले हैं, और रुखसत के वक्त का माना यह है कि अब आखिरी दीदार हो रहा है पंचतन में से आखिरी जात का। अज्रकुम अल्लाह। एक वक्त आया कि इमाम हुसैन ने जनाब जैनब से एक पुराना लिबास मांगा। ये क्यों मांगा? तो रिवायात में नकल हुआ, इमाम फरमाते हैं कि दुश्मन मेरा लिबास भी ले जाएंगे, मैं चाहता हूं कि पुराना लिबास पहनूं, उसे जगह जगह से फाड़ दूं, उस पर अपना ही लिबास पहनूं, इसे भी जगह जगह से फाड़ दूं ताकि इसकी कदर कीमत ना रहे। नबी की आल पर यह वक्त आ चुका है कि नवासे का लिबास भी खतरे में है और नवासियों की चादरों को भी खतरा है। अज्रकुम अल्लाह। एक वक्त आया कि इमाम को रुखसत तो कर दिया, लेकिन जनाब जैनब ने जुमला कहा, यबना ज़हरा महलन महला, ऐ फरजंद ज़हरा, जरा आहिस्ता आहिस्ता। इमाम पलट के आया और सवाल किया कि बहन जैनब कोई काम है? तो बाज़ जगह मुखातिल में ज़माने हाल के तौर पर बयान हुआ कि जनाब जैनब ने फरमाया कि जब मेरी माँ दुनिया से जा रही थी तो मुझे वसीयत की थी कि जब हुसैन रुखसत आखिर के लिए आए तो मेरी जानिब से हुसैन के गले का बोसा लेना। इमाम पलट के आए, फातिमा का मख्तल याद आ गया। कहां पर? मख्तल में, मख्तल हुसैन यानी करबला में। वो वक्त याद आ गया जब फातिमा दीवार और दरवाजे के दरमियान थी। फिर ये कहता है कि जनाब जैनब और जनाब उम्मे कुलसूम और इमाम हुसैन ने गिरिया किया होगा माँ की मजलूमियत का तसव्वुर करके। अज्रकुम अल्लाह। एक वक्त आया कि अब भाई को इमाम हुसैन को जनाब जैनब ने रुखसत तो कर दिया, लेकिन जो रुखसत करके चले तो कभी बहनों का गिरिया, कभी बेटियों का गिरिया, कभी नन्नी सकीना का गिरिया। किस तरह से बाबा को रुखसत किया जनाब रुकैया ने, किस तरह से अपने बाबा को रुखसत किया होगा, ये फकत जनाब जैनब जानती हैं या जनाब उम्मे कुलसूम और बीबियां जानती हैं। अगर इस वक्त कोई वो मंजर देख सकता है तो वो हमारे जमाने के इमाम, इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम है, कि जो असर आशूर का मंजर देखते हैं, रुखसत इमाम हुसैन को भी देखते हैं। और जब सर तन से जुदा हुआ वो जैनब, जनाब जैनब ने वो मंजर एक दफा देखा। एक वक्त आया कि जब वो खैमे का पर्दा गिरता था तो कभी उठता था। एक वक्त आया कि भाई का दीदार मयस्सर न हुआ, जनाब जैनब खैमे से बाहर निकली, एक बुलंदी पे पहुंची कि जो तिल्ले जैनबिया है, अब वहां से देखना शुरू किया तो हुसैन का दीदार मुमकिन न रहा। खाक उड़ने लगी, धूल उड़ने लगी, अश्किया की फौजें दरमियान में आ गई, तकबीर की निदाएं बुलंद हुई, जैनब का दिल धड़कने लगा, तलवारें बुलंद होने लगी। जुलजना को जो देखा तो जुलजना की पुश्त खाली, जमीन करबला पे हुसैन, सीने पे शम्र सवार, एक हाथ में खंजर, दूसरे में रीशे मुबारक। ये खंजर चलने लगा, जैनब ने निदा दी, ऐ शम्र भी खंजर न चला, ऐ शम्र भी खंजर न चला। ये बाज गश्त खत्म ना हुई, जमीन करबला हिलने लगी, मलाइका ने निदा दी, अला कुतिल अल हुसैन बे करबला, अला ज़ुबह अल हुसैन बे करबला। अब सैयद साजदीन की मजलूमियत का एक जलवा, खैमे जलने लगे। वारिस तथीर ने सवाल किया कि बेटा खैमे जल रहे हैं, खैमों में रहें या बाहर आ जाएं? सैयद साजदीन का जवाब, अलैकुन्ना बिल फरार, ऐ मेरी बुबियों मेरी बेटियों, खैमों से बाहर आ जाएं। ताजियाने पढ़ने लगे, तमाचे पढ़ने लगे, चादरें छिलने लगी।